और तरीका है जो आपको नहीं मिल रहा होता। वो तरीका क्या है, क्या आप जाएंगे एडिट में, प्रीफरेंस, उसके बाद दे रहा है कीबोर्ड का ऑप्शन। ये कीबोर्ड ये नॉर्मल वाला कीबोर्ड नहीं, ये आपको सिखाने वाला कीबोर्ड है, जो तरीके से आप कीबोर्ड से रिव्यू कर सकते हैं। जैसे कि मैंने रिव्यू करना है कीबोर्ड उर्दू का, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। देखें अब जैसे ये खुल गया, इसी तरीके से हमारा कीबोर्ड है। अब देखें मैंने जैसे अलिफ लिखा था तो अलिफ ए, शिफ्ट दबा के कैपिटल में अलिफ मद्दा। तो इसकी हेल्प से ना आप उर्दू टाइपिंग भी आराम से कर सकते हैं। सिंधी भी आप ले सकते हैं और पश्तो भी कर सकते हैं। ये पश्तो और सिंधी जो है, इसमें पश्तो और सिंधी भी जो है ना आप टाइप कर सकते हैं इसी तरीके से जिस तरीके से ये उर्दू टाइपिंग हो रही है।